वैदिक ऋचाओं को मन में स्मरण करते हुए गणेश जी की वंदना करते हुए आई वेलकम यू ऑल टू दिस ऑगस्ट गैदरिंग विच विल डेलिबरेट ऑन जर्नी टू लॉस्ट हेवेंस अ सागा ऑफ डिसेक्रेटेड एंड नेग्लेक्टेड टेम्पल्स. दिस टॉपिक इज ऑफ इमेंस इम्पॉर्टेंस. खासकर अभी हम लोगों ने देखा कि सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट हुआ विच इज गोइंग टू चेंज द डायरेक्शन ऑफ आर सिविलाइजेशन फॉर वंस एंड ऑल. आज के इस कार्यक्रम में हम लोगों ने श्रीमती मानुषी सिन्हा रावल को आमंत्रित किया है. शी इज ऑथर ऑफ 8 बुक्स इंक्लूडिंग 2 बुक्स ऑफ ऑन कृष्ण जी, नेमली द 8th अवतार एंड ब्लू वैंक्विशर. शी इज द कोलैबोरेटिव ऑथर ऑफ DGP इंग्लिश इम्प्रूवमेंट कोर्स, अ बेस्ट सेलर फॉर 13 ईयर्स विद 13 एडिशन इन द मार्केट एट प्रेजेंट. Saffron Swords is her latest book, which is the first in the series. She is also an acclaimed स्व मतलब खुद ही लर्न करके उन्होंने अपने आप को एक आर्कियोलॉजी का ज्ञाता बनी है वो, विदाउट एनी फॉर्मल ट्रेनिंग, बट शी हैज इमेंस नॉलेज ऑफ आर्कियोलॉजी एंड हिस्ट्री. सो इस टॉपिक में श्रीमती रावल जो हैं अपने इस आर्कियोलॉजी और हिस्ट्री फाइंडिंग्स को भारतीय ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हम लोगों के सामने प्रस्तुत करेंगी. शी इज़ ऑल्सो अ पोएट, ब्लॉगर एंड अ सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर. तो सब लोग बाद में आप अपनी अपनी हस्तरेखाएँ, मस्तक रेखाएँ सब ज्ञान कर सकते हैं. She is an avid heritage traveler, exploring less explored ancient and medieval era temples with Yogaditya ji, her husband, who is also the co-author of Saffron Swords. She is the founder of MyIndiaMyGlory.com, an e-magazine that presents about Bharat from ancient to present with special focus on history and heritage. She has featured on Doordarshan DD Bharati as a panelist to speak on Goddess Durga based on her temple visits on the occasion of Navratri. She has visited few freedom fighters and interviewed them. The saga of valor and sacrifice, which will be included in subsequent volumes of Saffron Swords. Now this program is being done with the help of Indic Academy. I would like to say a few words about this academy, who are the organizers of this program. IndicAcademy.org, which is the website. This is a non-profit seeking organization to bring an intellectual, cultural and spiritual renaissance based on Indic civilizational thought. The organization enables public intellectuals to discover their potential, transform them as thought leaders and nurture them to become social entrepreneurs. Indic Academy also incubates, invests and assists social enterprises delivering a product, service or an experience that is based on Indic thought. These aims are achieved through scholarships and grants, courses and programs, networks, platforms and affiliates. We at Indic Academy conduct online and offline courses and programs including workshops, seminars, conferences and retreats. As regards network and platform, we enable public intellectuals to connect, cooperate, collaborate with one another and nurture various networks such as Indica Network, Indic Activists Network, Indic Author Network and Indic Economic Network. We are currently incubating platforms such as Indic Today, Indic Book Club, Indic Knowledge Systems, Indica Pictures and Indica Moksh. Under our affiliate program, we act as financial and as thought partners with other social enterprises. So we have been conducting such programs. This is latest in our series. So I welcome Manoshi ji to give her talk and present whatever she has and tell us. Thank you. Namaskar, Vande Mataram. Thanks Shilpi ji. He is the convener of Indic Academy Delhi chapter and he is a urologist by profession. I'd like to thank Indic Academy for inviting me to deliver a talk on lost heavens. And I would also like to thank my mentor, Sri Harikiran Badlamani ji, who is steering this organization called Indic Academy.
So today's topic is Journey to Lost Heavens, a saga of desecrated and neglected temples. तो मैं हिंदी में भी बोलना चाहूँगी, मैं नॉर्थ ईस्ट असम से हूँ और मेरी हिंदी सुनकर मुझे पूरा विश्वास है कि आपको अच्छी लगेगी. तो आपको ये आश्चर्य होगा कि ये टाइटल जो है लॉस्ट हेवेंस, ये टाइटल क्यों रखा गया. तो जब हम एंशियंट और मेडिवल एरा टेम्पल्स की बात करते हैं तो भारत में ऐसे अभी लाखों टेम्पल्स स्कैटर्ड अक्रॉस द कंट्री. अगर सिर्फ मध्य प्रदेश और कर्नाटक और यूपी के और राजस्थान के क्षेत्र की बात करेंगे तो यहाँ भी बहुत थाउजेंड्स ऑफ मंदिर है जो बिल्कुल रुइंस में है. जो कुछ मंदिर है एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल जो जहाँ वहाँ अभी पूजा अभी भी चल रही है, साउथ में भी अभी भी पूजा चल रही है, लेकिन कैसे कई सारे ऐसे मंदिर है जो बिल्कुल खंडर हो चुके हैं, वहाँ कोई जाते नहीं है और बिल्कुल ये निग्लेक्टेड स्टेट में है. कई सारे ये मोन्यूमेंट्स ASI के अंडर है, प्रोटेक्टेड मोन्यूमेंट्स है, लेकिन ये बिल्कुल खंडर है, कोई जाते नहीं है. तो हर एक मंदिर में कई सारे मंदिर ग्रुप आप जाएंगे तो वहाँ देखेंगे कि हर एक ग्रुप में कम से कम मिनिमम 5 टेम्पल्स टू मैक्सिमम 21-30 टेम्पल्स तक है. तो और ऑल ऑफ दिस टेम्पल्स जो है डेडिकेटेड टू विष्णु, दशावतार स्पेशली वराहा और सूर्यदेव, फिर महादेव, शक्ति, शक्तिज्म एंड वैष्णविज्म जो बहुत प्रिवेलेंट था उसका इस मंदिर में हमें वो जो मूर्तियों के रूप में हमें मिलता है इन वॉल्स पैनल्स एंड इन द गर्भगृहस. तो उस दौरान लाखों डिवोटीज, हजारों डिवोटीज ओवर ए पीरियड ऑफ सेवरल हंड्रेड ईयर्स वहाँ आते थे, वहाँ मंत्रास ह्यूम्स ये चांट करते थे, भजन गाते थे विद द एकॉम्पेनीमेंट ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स एंड दे इन्वोक्ड द डीटीज. और ऐसा इतना मन से वो लोग पूजा, डिवोटीज पूजा करते थे कि डीटीज द गॉड्स डिसेंडेड ऑन अर्थ और ईच साइट वॉज लाइक ए हेवन, ईच साइट वॉज लाइक ए हेवन ऑन अर्थ. लेकिन फिर इस्लामिक इन्वेडर्स आए, 7वीं-8वीं शताब्दी से लेकर 1947 तक, इनफैक्ट ब्रिटिशों ने ज़्यादातर लूटा है हेरिटेज, जो भी हमारा मूर्तियाँ है, आर्टिफैक्ट्स है, वो सब लूटा है. लेकिन इस्लामिक इन्वेडर्स द रेज लैक्स ऑफ टेम्पल्स टू द ग्राउंड, दे वैंडलाइज द एंटायर साइट, दे broke the murtis and they desecrated the murtis on the temple walls. तो अभी ये खंडर के रूप में है, अभी government के under अगर है फिर भी वो लोग कुछ नहीं कर रहे हैं. अगर अभी ये खंडर ruins जो है अगर अभी ठीक नहीं किया गया, restore नहीं किया गया, maintain नहीं किया गया तो आगे 50-40 साल में ये सारे ख़त्म हो जाएंगे. It will be, these sites will be lost in oblivion. तो जो हमारा ये जो है ये दे सिम्बोलाइज आवर कल्चरल पास्ट, आवर ग्लोरियस कल्चरल पास्ट, दे सिम्बोलाइज आवर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स ओल्ड ऑफ आवर सिविलाइजेशनल आइडेंटिटी. तो अभी जो रूइंस में इसीलिए ये टाइटल दिया है लॉस्ट हेवेंस. पहले स्वर्ग जैसा था जो इट ब्रिम्ड विथ लाइफ, इच टेम्पल साइट ब्रिम्ड विथ लाइफ और आज एक एक साइट इज लाइक ए लॉस्ट हेवन. तो ये सारे साइट्स मिलकर ये दीज आर लॉस्ट हेवेंस टुडे. तो एक वीडियो मैं प्ले कर रही हूँ.
ये रिसर्च है पिछले 11 साल का, जो मैं और मेरे हस्बैंड योगादित्य सिंह रावल पिछले 11 साल में हम लोग इंडिया के कई सारे ऐसे हमारे धरोहर जो है एंशियंट एंड मेडिवल टेंपल साइट्स में हम लोग गए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रूइंस है वो कर्नाटका मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। तो स्पेशली हम लोग मध्य प्रदेश एरिया में ही सबसे ज़्यादा अभी रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि हर एक दो किलोमीटर में कुछ ना कुछ है वहाँ मंदिरों का खंडर। तो ये जो टेम्पल से ज़्यादातर ये गुप्ता एरा से लेकर 13th century का मैं यहाँ दिखाऊंगी। जब गुप्ता एरा की बात करते हैं तो हमारे इतिहास की किताबों में ये बताया जाता है कि 6th शताब्दी से लेकर 8th शताब्दी तक गुप्तास ने शासन किया था, लेकिन जब हम इंस्क्रिप्शनल एविडेंसेस, एपिग्राफिकल एविडेंसेस, लिटरेरी एविडेंसेस, एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस, ये सारे फैक्टर्स के अनुसार अगर हम जाए तो गुप्ता एरा फ्लाउरिस्ट फ्रॉम 365 BCE, और ये जिक्र है एक किताब है द हिस्ट्री ऑफ एंशियंट इंडिया बाय श्री गेदबीर आर्या, क्रोनोलॉजी ऑफ एंशियंट इंडिया बाय श्री गेदबीर आर्या, 2015 में ये रिलीज हुई थी और इसका रिवाइज एडिशन आ रहा है। तो उसके अकॉर्डिंगली जो एंशियंट इंडिया से मेडिवल पीरियड तक जो भी क्रोनोलॉजिकल डिस्टॉर्शंस हुए हैं हमारे इतिहास की किताबों में, क्योंकि वो जो डिस्टॉर्टेड क्रोनोलॉजी है वो वेस्टर्न जो हिस्टोरियंस हैं उन लोगों ने हमें हमारे ऊपर थोपा है, तो वही डिस्टॉर्टेड नैरेटिव्स हम पढ़ते आए हैं, वही मान के चलते हैं। तो अभी जो रियल क्रोनोलॉजिकल जो डेट्स है उसके अनुसार गुप्ता फ्लोरिश अराउंड 365 BCE, इसका मतलब ये जो रूइंस है कम से कम 2200 से 2300 साल पुराना से लेकर 13th century तक है जो इनसे। तो और ज़्यादातर ये मंदिरें किसने बनाए हैं, गुप्तास, परामरास और गुर्जर प्रतिहार्स, चंडेलास, कछागपतास, वो गुर्जर प्रतिहार का एक वैसल है, और साधुओं और ऋषियों ने भी कुछ मंदिरें बनाए हैं। इसमें से कुछ मंदिरें ऐसा है जो दूसरे राज्यों का जो चीफ मिनिस्टर्स है वो लोग भी आके मंदिर बनाए हैं यहाँ, स्पेशली गरुड़ स्तंभ, विष्णु का मंदिर बनाए हैं, तो उसका भी ये सब जिक्र इंस्क्रिप्शनल रिकॉर्ड्स में है। तो मैं कुछ एग्जांपल्स आपको दिखाना चाहती हूँ जो लॉस्ट हेवेंस टेम्पल्स दैट हैव टर्न्ड इनटू लॉस्ट हेवेंस। ये मंदिर आप देखिए कितना सुंदर, इस ये 9th century में बनाए गए हैं, और इस मंदिर के आसपास और 7 मंदिरों का फाउंडेशन बेस रूइंस है अभी भी। तो ये मेन मंदिर जो टेंपल है वो अभी है, और ये इस मंदिर का नाम है गदरमल टेंपल। ये जो मंदिर है एक सेफर्ड, एक गदर ने शुरू किया था बनाना, और इसीलिए इसका नाम गदरमल टेंपल है। तो ये जो साइंस ऑफ डेसेक्रेशन जो इस्लामिक प्लंडरर्स ने इस पूरा वहाँ के कई सारे रीजन्स में इस्लामिक प्लंडरर्स, जैसे मैंने कहा था कि द रेज टेम्पल्स टू द ग्राउंड, द डेसेक्रेटेड द मूर्तिज, द वैंडलाइज द एंटायर साइट, तो ये साइंस ऑफ डेसेक्रेशन आर विजिबल एवरीवेयर। ये अभी ये मंदिर है स्पेशली डेडिकेटेड टू शक्ति, और इसके इस मेन श्राइन के अंदर कुछ छोटे छोटे स्लैब्स है, और वहाँ योग जैसे देवियों का मूर्ति कई सारे पाए गए थे जब ये डिस्कवर हुआ था, टूटे फूटे मूर्ति। तो ये भी कहा जाता है कि अंदर जैसे हम लोग 64 योगिनी कहते हैं, 64 योगिनी का भी वहाँ स्थान था। आज वो एक जैन श्राइन है, जब ये सारे टूटा फूटा हो गया तो जैन का मूर्ति भी वहाँ रखे गए थे, तो इसके हिंदू टेंपल और जैन टेंपल दोनों ही अब कहा जाता है, लेकिन अभी फिलहाल कोई मूर्ति नहीं है वहाँ। तो ये जो फाउंडेशन बेस रूइंस का आप देखिए साइड में,
तो ये जो मेन जो टेंपल है उसका गर्भगृह में, तो साइट में आप गंगा और यमुना का स्कल्पचर है दोनों साइड में, और जो ऊपर है वो आप देख सकते हैं हाथी, तो ये युद्ध का सीन है, हाथियों में वॉरियर्स वहाँ बैठ के लड़ाई कर रहे हैं। और ये बिल्कुल मेन एंट्रेंस की तरफ दो ह्यूज लायंस है, और ऊपर आप देख सकते हैं कि ये एक साइड का जो एंट्रेंस बड़ा वाला गेट का एक टुकड़ा बचा हुआ है। तो जो ये मंदिर है, इस मंदिरों का इम्पोर्टेंस इतना ज्यादा क्यों है? जो मंदिर जहां बनाया जाता है, ये साइंटिफिक एस्पेक्ट से अगर हम देखें तो जो अर्थ के जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, जो पॉजिटिव एनर्जी सबसे जहां पाया जाता है वहां मंदिर बनाए जाते थे पहले, फॉलोइंग द वास्तु रूल्स। और जो मूल स्थानम होता है, जो गर्भगृह होता है, वो जो सबसे ज्यादा एनर्जी जहां है वहां मूल स्थानम होता था। तो ईच टेम्पल साइट जो था वो पॉजिटिव एनर्जीज जनरेट करते थे, तो ताकि जो भी डिवोटीज वहाँ जाते थे तो वो एनर्जीज उनको महसूस होती थी। तो हमने पिछले 11 साल से जितने भी इस तरह के रूइंस में गए थे, उस सारे मंदिर के साइट्स में हम लोगों ने वो पॉजिटिव एनर्जीज, वो जो डिवाइन एनर्जीज हम लोगों ने महसूस किया, और वो एनर्जीज आज भी जिंदा है हर साइट पे। लेकिन ये बिल्कुल डेजर्टेड है, निग्लेक्टेड है, और कोई जाते ही नहीं है, कोई विजिटर्स है नहीं। तो जब गर्भगृह की बात करते हैं, तो जैसे मूल स्थानम, तो क्यों एग्जांपल्स है, ये भोजपुर मंदिर का शिवलिंगा है, आप देखिए कितना ह्यूज है, ये राजा भोज ने बनाया है अराउंड द 5th century। और एक गर्भगृह है, ये विष्णु टेंपल है इन ईरान एमपी। तो हम लोग इस जो दिवाली थे तो उसमें हम लोग घर में दिवाली सेलिब्रेट नहीं किया, हम लोग एंशियंट जो मंदिर है वहाँ जाके हम लोग दिवाली सेलिब्रेट किए थे, मैं और मेरे हस्बैंड योगादित्य सिंह रावल, हम लोगों ने ये एंशियंट साइट्स पे हम लोगों ने दिए जलाए थे। ये विष्णु, ये गुप्ता एरा का है विष्णु। ये गर्भगृह है शीतला माता मंदिर, जो अशोका के टाइम का है, मतलब कितने 2000 साल से भी पुराना शीतला देवी। और यहाँ अशोक, ये जो लाल कलर में है ये अशोका वेल है, और इसमें अभी प्रोटेक्टेड करके इसका एक वो बना दिए गए हैं। और ये एक 6th century शिव का मंदिर है, यहाँ भी हम लोगों ने दिया जलाए, योगादित्य सिंह रावल इज प्रेइंग। ये शिवा टेम्पल इन मंडी बमोरा। तो गर्भगृह और द साइंस बिहाइंड अप्लाइंग तिलक, हम लोग हिंदुओं तिलक लगाते हैं फॉरहेड में, तो ये क्यों? गर्भगृह जो है वो इनरमोस्ट और डार्केस्ट कॉर्नर जो है मंदिर का, वहाँ स्थित है। डार्कनेस होता है, लेकिन उस डार्कनेस के थ्रू हम लोग वी सी द लाइट ऑफ आवर इनर सेल्फ, और डार्कनेस ऑल्सो एक्टिवेट्स आवर सेंस ऑफ लाइट। तो वहाँ अगर लाइट की कोई रोशनी दिखती है तो वो दिया से, और बर्निंग ऑफ कैम्फर, जो फ्लावर्स ऑफर किए जाते हैं वो दे सिम्बलाइज आवर सेंस ऑफ स्मेल। और पुजारी जो है हमें तिलक लगाते हैं, खुद भी लगाते हैं, और डिवोटी जो भी जाते हैं, तो हिंदुओं लोग तिलक क्यों लगाते हैं? तो ये जो वहाँ मंदिर में जब जाते हैं, वहाँ के जो एनर्जीज है वो हमारे अंदर वो एनर्जीज रिटेन हो, इसीलिए वो तिलक लगाते हैं। तो अगर वो तिलक हम घर में भी क्यों लगाते हैं, ताकि जो पॉजिटिव एनर्जीज हम लोग को मिलता है वो जब तिलक लगाते हैं वो रिटेन होता है, वो सेंटर ऑफ द आईब्रोज हम लगाते हैं, तो सैंडल पेस्ट हो, सिंदूर हो, तो ये पॉजिटिव एनर्जीज को रिटेन करने के लिए ये लगाया जाता है। सो इसीलिए हज़ारों साल से हिंदुओं ने ये तिलक लगाने का जो रिवाज है वो लगाते आए हैं। तो ज़्यादातर जो भी मंदिर है वो डीटी के साथ उनका वाहन भी है, जैसे शिव टेम्पल में हम जाते हैं तो ज़्यादातर हम नंदी हमें दिखते हैं, तो दिस इज शिवा टेम्पल विथ नंदी एज द वाहना। यह सहस्त्रलिंगा है शिवलिंग, और यह 7th century ये मंदिर है। ये साउथ की
है ये कोयम्बटूर में, ये 11th 12th सेंचुरी का है। इसका स्ट्रक्चर और एक्सपेंड करते हुए ये जो नीचे का हिस्सा है ये नया बनाया गया है। ओरिजिनली ये जो ओरिजिनल श्राइन गर्भगृह है वो संगम पीरियड का है, वो 1200 BCE का, तो 3200 साल पुराना इसका गर्भगृह है जो ओरिजिनल श्राइन। तो ये कार्तिक मुर्गन टेम्पल है, ये कार्तिक का मंदिर है। तो कार्तिक का बांध पीकॉक है, तो यहाँ पीकॉक का आप देख सकते हैं। तो एक हीलियोडोरस पिलर है विदिशा में। हीलियोडोरस एक ग्रीक एम्बेसडर था, राजा एंटियलसिडास की कोर्ट से आया हुआ था भारत में। तब कुशानों का राज, शुंगा का राज था। तब राजा भगभद्र वहाँ के राजा थे। तो इट वॉज अराउंड 1365 BCE। लेकिन जैसे कि हम लोग अगर डिस्टॉर्टेड नैरेटिव के अनुसार जाएंगे तो वो अराउंड 110 BCE बताएंगे आपको। लेकिन ओरिजिनली जो क्रोनोलॉजिकल, जो एक्चुअल जो क्रोनोलॉजी है उसके अनुसार जाएंगे तो ये अराउंड 1365 BCE तक, तब आप समझ सकते 3000 साल से भी पुराना। तब वो ग्रीक एम्बेसडर जब आए भगभद्र के कोर्ट में, ही वॉज सो एंचेंटेड विथ इंडियन फिलोसफी कि ही बिकेम ए वैष्णवाई सेंट, वैष्णविज्म अपना लिया। और उन्होंने राजा से मांगा एक प्लॉट टू इरेक्ट विष्णु टेम्पल विद अ गरुड़ा स्तंभ। तो ये जो हीलियोडोरस पिलर आज भी है, मंदिर तो खत्म हो गए हैं, सिर्फ फाउंडेशन बेस है। तो ये इसको जो गरुड़ा स्तंभ है इसको हीलियोडोरस पिलर भी कहा जाता है। तो ये जो ज़्यादातर विष्णु मंदिर के सामने गरुड़ा का स्तंभ होता है, तो ये गरुड़ा स्तंभ अभी भी है। तो ये जो चित्र है बीच में, ये मैंने एक रेंडिशन बनवाया था फ्रॉम एन आर्टिस्ट, और हिज नेम इज हितार्थ भट्ट फ्रॉम मुंबई। तो उन्होंने हीलियोडोरस को पूजा, विष्णु की मूर्ति को पूजा करते हुए उसने ये आर्ट बनाया। मैंने एक रिसर्च आर्टिकल इस पर लिखा थे तो उसमें ये आर्ट यूज़ किया गया। तो ये पाली इंस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं जो स्तंभ में, इस इंस्क्रिप्शन में पूरा बताया गया कि ये कब बना है, किसके कब तब राजा कौन थे और क्यों बनाया गया। जब साइंटिफिक एस्पेक्ट के बारे में, जब हम मंदिरों की साइंटिफिक एस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं, तो फ्लोर्स हम लोग क्यों चप्पल या जूते हम उतार के मंदिर के अंदर प्रवेश क्यों करते हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा था वो पूरा एनर्जीज पूरा भरे होते हैं मंदिर के स्थान पे। तो जब हम अंदर जाते हैं तो हम थ्रू द फीट दिस पॉजिटिव एनर्जीज एंटर द बॉडी। तो बेयरफुट जब होते हैं तभी वो एनर्जीज अंदर आ सकती है, इसीलिए हम लोग बाहर जूते हम खोल के अंदर जाते हैं। तो और बहुत सारे मंदिरों में, पुराने जो एंशियंट मेडिवल टेम्पल्स में, ज़्यादातर 90% ऑफ द टेम्पल्स में द्वार के दोनों साइड में गंगा और यमुना विद देयर अटेंडेंट्स, ये स्कल्पचर पाया जाता है। तो इसका भी एक सिंबॉलिक रीज़न है कि जब हम भगवान की गर्भगृह के अंदर एंटर करते हैं तो वी शुड बी प्यूरिफाइड, जैसे हम नहा के जाते हैं। तो गंगा यमुना का वहाँ होना ये सिंबलाइज करते हैं कि हम जब एंट्री करते हैं तो हम प्यूरिफाई ऑटोमेटिकली हम लोग प्यूरिफाई होके अंदर हम जाते हैं। तो कुछ तस्वीरें जो गंगा यमुना का मूर्तियाँ हैं, जैसे ये गुप्ता एरा टेम्पल है 2000 साल से भी पुराना, और यहाँ दोनों साइड में जो रेड एरो से है ये है गंगा और यमुना। कुछ और एग्जाम्पल्स है यहाँ, ये आप मूर्तियाँ देख रहे कि ये पूरा डेसेक्रेटेड है। ये कदवाहा का मंदिर है, कदवाहा इज अगेन इन MP। तो सिग्निफिकेंस ऑफ बेल्स एंड बेल मोटिफ। तो हम लोग जब हम मंदिर के अंदर जाते हैं, मेन एंट्रेंस है वहाँ भी बेल होती है, जब हम गर्भगृह के अंदर जाते हैं तब भी बेल होते हैं, लेकिन जो एंशियंट टेम्पल्स है रूइंस है वहाँ बेल्स नहीं है। तो ये बेल्स जब हम लोग बेल बजाते हैं तो हमारा जो सेंसेस है, हमारा पंचेंद्रिय है, वो सब प्योरीफाई हो जाते हैं जब अंदर जाते हैं, इट प्योरीफाइज आवर ब्रेन। तो बहुत सारे एंशियंट मेडिवल एरा टेम्पल्स के जो पिलर्स है उस पर अभी भी बेल मोटिव्स बनाए हुए इन स्कल्पचर्स। जैसे कि ये एक वो जो ईरान का 2000 साल से भी पुराना ये मंदिर है, इसमें पिलर्स, ये फाउंडेशन बेस रुइंस ऑफ वन टेम्पल है यहाँ। तो इस रुइंस में आप देख सकते हैं बेल,
इसी तरह ये बेल, एक में बेल दिख रहा है इधर एक कोने में, बाकी सब टूट गए हैं। और ये एक मंदिर है 12वीं शताब्दी का, उसमें आप देख सकते हैं किस तरह बेल्स और हैंगिंग। और कॉन्च सेल्स जो बजाते हैं, कॉन्च सेल से जो ध्वनि निकलती है वो ओम सिंबलाइज करती है। तो जब ओम निकलती है, ओम हैपेंस टू बी द फर्स्ट साउंड ऑफ द यूनिवर्स, तब ओम साउंड से हम पूरा जो हमारा सेंसेस है वो सब प्यूरिफाई हो जाती है। तो हम जब पिछले 11 साल से हम लोग कई सारे ऐसे जगहों में जब जाते हैं, तो कई सारे जगहों में कोई किसी किसी ऐसे मंदिर होते हैं जिसके हिस्ट्री हम लोग नहीं जानते हैं, वो ऐसा ही कि प्रोटेक्शन में भी नहीं है। जैसे कि ये एक एग्जांपल है, ये मंदिर की कुछ पार्ट्स यहाँ है और सामने नंदी है, तीन नंदी के स्टैचूज है। ये 9th सेंचुरी माला देवी टेम्पल है, एक साइड में टेम्पल का जो पिछली हिस्सा है वो है, इट इज ए पार्ट रॉक कट और पार्ट स्कल्पचरल बनाए गए हैं। यह है 9th सेंचुरी बज्रमठ टेम्पल। ये मंदिर 9वीं शताब्दी का है, 9वीं 10वीं शताब्दी का, और ये त्रिमूर्ति के ऊपर ये डेडिकेटेड है, ब्रह्मा विष्णु महेश, लेकिन ब्रह्मा को सूर्य के रूप में भी बताया जाता है यहाँ। तो इस मंदिर के चारों ओर जो है पूरा डेसेक्रेशन का साइंस पूरा दिखे जाते हैं, जैसे कि ये एग्जांपल है एक। ये मोरेना गोल्डन ट्रायंगल टेम्पल्स, मध्य प्रदेश के मोरेना इलाके में एक 64 योगिनी मंदिर है, जो ये पार्लियामेंट, जो प्रेजेंट जो पार्लियामेंट है हमारा, वो पार्लियामेंट इसी मंदिर के ऊपर बेस करके ये डिज़ाइन किया गया है। तो इस मंदिर में एक इंस्क्रिप्शन है, उस इंस्क्रिप्शन में ये बताया जाता है कि इसमें ये और दो और ग्रुप ऑफ टेम्पल्स मिलकर एक यूनिवर्सिटी हुआ करता था। और उस मंदिर में जो 64 योगिनी मंदिर में, वहाँ मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी पढ़ाया जाते थे। तो उस मंदिर को ऐसे बिल्ड किया गया कि सूर्य की रोशनी जब गिरती है तो अकॉर्डिंगली वो लोग कैलकुलेशंस करके वो सब वो लोग प्रैक्टिकली वो सीखते थे बच्चे। और नीचे उसके नीचे जो है वो पदी गरावली, गरही पदावली टेम्पल है। गरही पदावली टेम्पल वहाँ से कुछ फ्यू किलोमीटर्स दूरी में है। तो उस इंस्क्रिप्शन के अनुसार ये तीनों, ये बाटेश्वर टेम्पल्स, गढ़ी पदावली और ये मोरेना गोल्डन, जो मोरेना की ये 64 योगिनी टेम्पल है, ये तीनों मिलकर एक यूनिवर्सिटी हुआ करता था। जो बाटेश्वर के मंदिर है, जो साइट में आपको दिख रहे हैं, बाटेश्वर के मंदिर में शिल्प कला सिखाए जाते थे, क्योंकि यहाँ शैविज्म वैष्णविज्म का दोनों, और दोनों का ही जो वहाँ कला है उसमें दिखते हैं। तो वहाँ अराउंड 350 टेम्पल्स अभी है, और भी वहाँ एक्सकवेशन अगर होंगे तो और भी टेम्पल्स वहाँ पाए जाएंगे। और ये नीचे जो गढ़ी पदावली टेम्पल, इसमें भी कई सारे मंदिर थे, अभी एक ही बचा है। तो इस मंदिर में अगर आप जाएंगे तो इसे बाहर से तो ऐसे बहुत सिंपल मंदिर दिखते हैं, अंदर जब जाएंगे आप सीलिंग में ऐसा दिखेंगे तो हमारा जो सभ्यता का, जो हमारा सनातन धर्म की जो पूरा मिथोलॉजी है, जो हमारा एंशियंट हिस्ट्री का पूरा वहाँ चित्र है सीलिंग में, जो समुद्र मंथन से लेकर गणेश की शादी, शिव की शादी से लेकर महाभारत का, और ऐसे कई सारे छोटी छोटी मूर्तियों में वो बनाए गए हैं। तो बहुत ही वो डिटेल्ड में है, ये वन ऑफ द वेरी यूनिक डिटेलिंग ऑफ स्कल्पचर है वो। तो ये तीनों मिलकर मोरेना, ये गोल्डन ट्रायंगल टेम्पल कम यूनिवर्सिटी है। इसके ऊपर मैंने रिसर्च भी किया है, इसके ऊपर एक आर्टिकल भी है इन myindiamyglory.com। तो ये राजस्थान का किरारू ग्रुप ऑफ टेम्पल्स, जब ये विजिट किया उसके बाद मैं लगातार इस मंदिर के बारे में मैंने लगातार सोशल मीडिया में मैंने पोस्ट किया है। तो लास्ट दिवाली में वहाँ के लोकलाइट्स जो है उन लोगों ने वहाँ जाके बहुत खूब सारे दिया जलाए, तो कई सारे मैसेजेस आया मेरे पास कि मे बी बिकॉज ऑफ जो मैंने लगातार मैं पोस्ट किए जाते जो टू स्प्रेड अवेयरनेस अबाउट द टेम्पल रुइंस, तो वहाँ दिए जले। तो यह सोलंकी चालुक्य राजपूतों ने बनाया है 11वीं 12वीं शताब्दी में। यहाँ 5 टेम्पल है अभी रूइंस में। सोमेश्वरा टेम्पल जो है महादेव को डेडिकेटेड किया, वो बेस्ट प्रिजर्व है। और ये स्कल्पचर जो है इन 5 मंदिरों में, वो रामायण उस टाइम की कॉन्टेम्पररी लाइफ और बैटल सीन्स ये सब सारे डिपिक्टेड है वहाँ। तो ये बिल्कुल घने जंगल के अंदर है, थोड़ा पहाड़ी इलाका है,
और हैबिटेशन से काफ़ी दूर है, जैसे कि ये भी एक टेम्पल है, ये भी है, ये रूइंस अभी भी है, पूरा स्कैटर्ड ऑल अक्रॉस सेवरल किलोमीटर्स। तो जैसे कि वहाँ एक बहुत ही कॉमन मोटिफ है जो ग्रीन एरो से दिखाया गया, ये मोटिफ जनरली जो एंशियंट मेडिवल अगर टेम्पल्स में साउथ में की दुनिया के मतलब भारत में किसी भी कोने में जाएंगे ज़्यादातर ये मोटिफ आपको दिखेगी। तो साउथ में इस मोटिफ का थोड़ा स्कल्पचरल जो लुक्स है वो थोड़ा सा अलग है। ये बताया जाता है, अनेकों रिसर्चर्स ने बताया, ये किचक है। किचक वो विराट मत्स्य किंगडम में विराट राजा का वो जो सैनिक रहा है, ये कहा जाता है कि उसके अंदर 100 हाथियों का बल है। तो उसका उसको ये किचक ये सिंबलाइज करता है कि वो सारा जो मंदिर का पूरा जो वेट है वो अपने ऊपर ले लेता है, तो ये सिंबलाइज करते हैं। तो ये जो ये खजुराहो का मंदिर में दिखाया गया है जो अपर मोस्ट राइट कॉर्नर में, बीच में ये किरारू टेम्पल्स का ही है, जो सबसे नीचे है ये कुतुब मीनार में है। तो ऐसा कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक कुतुब मीनार एक मुस्लिम मोन्यूमेंट है, लेकिन यहाँ बहुत सारे हिंदू मोटिव्स पाया जाता है इन द पिलर्स एंड द वॉल्स, और इसमें से एक मोटिव ये किचक का भी है। ये भूतनाथ ग्रुप ऑफ टेम्पल्स है, यहाँ 21 मंदिरों का ये साइट था, और आप देख सकते हैं कितना दूर दूर तक सारे खंडर फैला पड़ा है। तो ये शिव पार्वती गणेश जी के डेडिकेटेड थे। ये 10 अवतार ग्रुप ऑफ टेम्पल्स, इसका सब खंडर हो चुका है अभी। तो ये बादों में है, ये 8वीं शताब्दी में बनाए गए हैं, और कई सारे मंदिर यहाँ है, कोई मूर्ति नहीं है, सिर्फ एक बराहा का मूर्ति वहाँ है अभी फिलहाल, जो मंदिर के जो रूइंस है उस मंदिर के डोर लिंटल्स और जो पिलर्स है उसमें 10 अवतार का कार्विंग्स है, और वहाँ बुद्ध का एक अवतार दिखाया गया है। जैसे कि आजकल बहुत सारे ये डिबेट होता है कि बुद्धिज्म जो है एक अलग रिलीजन है, लेकिन जो हमारे एंशियंट कार्विंग्स है मेडिवल एरा टेम्पल कार्विंग्स है उसमें बुद्ध को एक 10 अवतार का रूप में दिखाया गया है। तो कई सारे कार्विंग्स है जो बिल्कुल डेसेक्रेटेड हालत में है। ये है वराहा का मूर्ति, तो इस दिवाली में हम लोगों ने वहाँ दिया जलाए, तो मूर्ति बिल्कुल टूटी फूटी पड़ी है। तो ऐसा कहा जाता है कि जो टूटी फूटी मूर्ति है उसको हम लोग पूजा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि मिथ है कि ये बैड लक लाता है, लेकिन एक्चुअली ये बैड लक नहीं है। जब हम मूर्तियों को पूजा करते हैं तो मूर्ति देख के हम लोग आँखें बंद करते हैं, तो उस मूर्ति का पूरा आकार जो है हमारे मन में बसता है। तो अगर टूटी फूटी मूर्ति होती है तो हम लोग डिस्ट्रैक्टेड हो जाते हैं, तो इसीलिए वो उसी सिंबोलिज्म को देखते हुए हम लोग ये कहते हैं कि टूटी मूर्ति को पूजा नहीं करनी चाहिए, घर में रखनी नहीं चाहिए। लेकिन ये तो मेनली जो आस्था है वो तो प्योर है, तो क्योंकि हम लोग जब मूर्तियों को पूजा करते हैं मन में ही हम भगवान को सोच के, तो हमारा जो सोल्स है वो कनेक्ट करती है डिविनिटी से, भगवान से। तो जैसे बहुत लोग कहते हैं टूटी फूटी मूर्ति को पूजा करनी नहीं चाहिए, तो एक बानपुर यूपी का एक बानपुर इलाका है जहाँ कई किलोमीटर तक बहुत सारे इस तरह की एक्सकवेशन के थोड़े थोड़े जगह में एक्सकवेशन हुआ है, तो वहाँ टूटी फूटी मूर्ति काफ़ी सारे पाए गए हैं। वहाँ 10वीं शताब्दी का एक गणेश की मूर्ति बहुत बड़ा पाया गया है, वो अभी पूजा होती है वहाँ एक मंदिर में, वहाँ इंस्टॉल किया गया है। तो वहाँ 2 बहुत बड़े नंदी के स्टैचूज भी पाए गए हैं, वो भी टूटी फूटी है, लेकिन उसी टूटी फूटी हालत में एक शिवलिंग है उसमें वो लोग पूजा करते हैं वहाँ। और एक गणेशपुरा में एक छोटी सी वही एक साइट है, ये या आप देख सकते हैं कि बहुत सारे टूटी फूटी मूर्तियाँ हैं वहाँ एक जगह इकट्ठा करके लोग वहाँ पूजा करते हैं, क्योंकि वो ये नहीं देखते हैं कि मूर्ति टूटी हुई है, वो आस्था की बात है। तो ये बादों की ही ये 10 अवतार मंदिर है, आप देख सकते हैं कि पैनल्स के ये हालत देखिए कितनी बुरी हालत है, मूर्तियाँ तो टूटी फूटी है और इसके कोई मेंटेनेंस नहीं है, इसी तरह पड़े रहेंगे तो आप 40-50 साल में आप समझ सकते हैं क्या होने वाला है। ये भी है जो रिमेन्स रूइंस, ये भी आप देख सकते हैं बिल्कुल मेंटेन नहीं है।
ये राजस्थान का ओसियन ग्रुप ऑफ टेम्पल्स है, यहाँ पांच मंदिरें हैं, 5 to 6 टेम्पल्स है जोधपुर से अराउंड 69 किलोमीटर्स अंदर। तो ये 8वीं से 11वीं शताब्दी के अंदर ये बनी गई है, तो ये बिल्कुल रास्ते के किनारे है, डेडिकेटेड टू श्री हरिहर जो महादेव और विष्णु का ही वो दिखाते हैं। हाँ, ये गुर्जर प्रतिहारों ने बनाया है। तो ओसियन कई हज़ार साल पुराना इसका इतिहास है इसमें, और ये कई सारे इस्लामियों ने इस सिटी को पूरा ध्वंस कर दिया था, उसमें से मोहम्मद घोरी जो है सबसे ज़्यादा ध्वंस उसने किया है। तो वहाँ बहुत सारे मंदिर थे, ये लैंड ऑफ टेम्पल्स भी कहा जाता था, लेकिन फिलहाल अभी सिर्फ 18 मंदिर है, उसमें से 2-3 मंदिरों में अभी भी पूजा चलती है। ये ओशियन का ही मंदिर है, ये सतमरही ग्रुप ऑफ 7 टेम्पल्स है। सतमरही इसलिए कहते हैं कि इसमें 7 टेम्पल्स का रूइंग्स है अभी भी, फाउंडेशन बेसिस है, उसमें से कुछ कुछ किसी तरह टिकी हुई है, 3-4 मंदिर है। तो 11वीं शताब्दी में बनी गई है ये बादो एमपी में। तो विष्णु के डेसेक्रेटेड मूर्तिज और बुद्ध का भी डेसेक्रेटेड मूर्तिज है वहाँ। तो गर्भगृह में जो जहाँ मूर्तियाँ रखी हुई है, इस पर जब हम गए थे तो मतलब ASI के अंडर में है, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, लेकिन वहाँ कोई ASI गार्ड तो था नहीं, और वो बिल्कुल बहुत गंदा था। और गर्भगृह के अंदर जहाँ मूर्ति रखी हुई है, डेसेक्रेटेड मूर्ति विष्णु के, वहाँ बीड़ी पान मसाला और ये सब चीज़ों से भरी पड़ी थी। तो हम लोगों ने जब वहाँ गए तो हमने झाड़ू लगाए वहाँ, पहले साफ किया और फिर हमने वह दिया जलाए। तो आप ये मूर्ति एक गर्भगृह में आप देख सकते हैं, मूर्ति का कोई नामो निशान बता भी नहीं सकते हैं किसका मूर्ति है, सिर्फ पैर का एक निशान दिख रहा है। तो आप नेक्स्ट स्लाइड में आप देख सकते हैं वो विष्णु का मूर्ति। तो इस मंदिर में हम लोगों ने दिया जलाया था वो झाड़ू लगा के, इस मंदिर में पूरा। ये देवघर यूपी का दशावतार मंदिर, यहाँ भी 10 मंदिरों का, 9 मंदिरों का यहाँ इंक्लूडिंग ए गरुड़ स्तंभ। यहाँ फाउंडेशन बेसिस ऑफ 9 अदर मोन्यूमेंट्स आर देयर, और मेन जो टेंपल है डेडिकेटेड टू विष्णु वो अभी भी है। और इसमें जो स्कल्पचरल जो वॉल, टेंपल वॉल में जो स्कल्पचर है, ये बहुत ही रिसर्चर्स के लिए रिसर्च का विषय बन चुका है, और कई सारे रिसर्च आर्टिकल्स इसके ऊपर पाए जाते हैं। जैसे कि इस पैनल में आप देखिए विष्णु स्लीपिंग उसमें है, टुवर्ड्स द लेग साइड लक्ष्मी जी है, और ऊपर आप देख सकते हैं मतलब सारे भगवान डीटीज ब्रह्मा वरुणा ये सब, और नीचे जो है वो सबसे ज़्यादा रिसर्च की विषय है, क्योंकि उसके इंटरप्रिटेशन जो है अलग अलग इंटरप्रिटेशन देते हैं लोग। कोई कहते हैं क्योंकि 1 लेडी और 5 मेल्स है इसमें, तो लोग कहते हैं ये पंचपांडव और द्रौपदी है। कोई लोग कहते हैं कि कुछ इसमें जो स्कल्पचर्स है इसमें बालों का अलग रूप दिखाया गया, जैसे कि वो इंडियन नहीं दिखाते जैसे ग्रीक की तरह। तो कई सारे लोग कहते हैं कि ये कुछ और सिम्बोलाइज करते हैं, कुछ कहते हैं कि ये जो विष्णु के द्वारपाल है। तो अलग अलग इंटरप्रिटेशन है, अभी फाइनल कौन सा इंटरप्रिटेशन सही है वो सब अपने ऊपर, अपने आप जब जो स्टडी करते हैं उनके ऊपर डिपेंड है। आप बारीकी देख सकते हैं किस तरह से वो जो स्कल्प्टर ने इसको बनाया है। एंशियंट इंडियन स्कल्प्टर्स वर सो गिफ्टेड। तो ये थुबन का एक मंदिर है, थुबन का एक इतना बड़ा ग्रुप ऑफ, इतना बड़ा साइट है, कई एकड़ तक फैला पड़ा है, उसमें कई सारे मंदिर है, उसमें से एक मंदिर ये देखिए कितनी बुरी हालत में है, ये भी 9वीं शताब्दी में बनी हुई है। और ये टेम्पल साइट है, इसमें ये ASI प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, लेकिन इसमें कोई ASI गार्ड नहीं था, और जो नीचे जो बिखरे पड़े हैं मूर्तियाँ आर्टिफैक्ट्स कोई भी उठा के ले जा सकते हैं। जैसे हम इलीगल हेरिटेज ट्रेड मार्केट के बारे में अगर बात करते हैं, तो अराउंड 40,000 करोड़ मनी, प्रॉफिटेबल मनी होता है, मतलब अर्न किया जाता है एवरी ईयर। तो जब इस तरह के रूइंस, अगर ये तो सिर्फ एक दो एग्जांपल्स है, कई सारे ऐसे एग्जांपल्स हैं जो ASI के अंडर है ना, लेकिन कोई गार्ड्स होते नहीं है वहाँ, तो कोई भी उठा के ले जा सकते हैं और फिर हेरिटेज ट्रेड मार्केट, इलीगल ट्रेड मार्केट में बेच देते हैं।
तो ये अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट में ये मंदिर स्थित है। तो इस मंदिर के बिल्कुल साथ में एक छोटी सी नदी बहती है, उस नदी को क्रॉस करके और एक ग्रुप ऑफ टेम्पल्स था। जब हम लोग गए थे तो फिर हम लोग इस मंदिर के बाद दूसरे मंदिर में भी हम लोग गए, तो गुर्जर प्रतिहारों ने बनाया, फिर एक्सपेंडेड बाय द कच्छा गपतास। ये थुबोन का मंदिर देखिए किस तरह की हालत है, रूइंस, ये भी थुबोन का ही है। तो ये राजघाटी एक केव्स, हमारे यहाँ बहुत सारे केव टेम्पल्स हैं, और ज़्यादातर जो केव टेम्पल्स हैं उसमें जो भी हम लोग यूपी और एमपी के इलाके में केव्स हम लोग विजिट किया है, ज़्यादातर ये सप्तम अत्रिका के ये डेडिकेटेड है और दुर्गा के। ये एक राजघाटी केव है जो बेतवा नदी के किनारे, ये क्लिफ, रॉक क्लिफ है, उसमें ये दुर्गा की मूर्ति है। ये गुप्ता इराका है, गुप्ता एरा का, जैसे मैंने बताया अगर 365 BC, किसका मतलब ये 2000 साल से भी पुराना ये मूर्ति है। जो बैटल सीन्स होती है स्कल्पचर्स में, ये आप बैटल सीन देखिए किस तरह युद्ध पे जा रहे हैं, ये खजुराहो का है, ये वराहा का मूर्ति है, इसमें वराहा ने एक अस्त्र पकड़ रखा है। हाँ, तो ये आज के दिन में जो पहनते हैं ये कड़ा बोलते हैं, जो मेल्स पहनती है, तो मुष्टि युद्ध के लिए वो कड़ा यूज़ होता था। उस कड़ा के चारों ओर पॉइंटेड, जैसे सुदर्शन चक्र के होते थे, इस तरह का पॉइंटेड वो होते। तो मेरे हस्बैंड ही इज़ डिस्प्लेइंग हिज कड़ा इन फ्रंट ऑफ वराहा, तो वराहा ने भी वही कड़ा पकड़ रखा है। तो ये मुष्टि युद्ध में, ये आज भी ये जो कला है, ये एंशियंट मार्शल आर्ट जो शिव दुर्गा और जो हमारा जो डीटी से भगवान है उससे, मतलब वहाँ से शुरू होता है। तो इसे कहते हैं सनातन शस्त्र विद्या। जो इसका गुरु है अभी फिलहाल, ही इज निरर सिंह, स्टेज इन कनाडा जर्मनी। तो भारत में हर तीसरे महीने में एक बार आके वो सेमिनार करते हैं, तो इस ज्ञान के बारे में वो प्रदर्शन करते हैं, लोगों को सिखाते हैं। तो ये यहाँ भी लोधी गार्डन्स में हर सैटरडे संडे को सुबह ये फ्रीली ये सिखाया जाता है, ये कला सनातन शस्त्र विद्या। तो इसमें वराहा युद्ध, नरसिंह युद्ध, इस तरह का कई सारे नाम हैं जो कला के। तो बैटल सीन्स में ये 11वीं शताब्दी का, नीचे जो देखेंगे, देख रहे हैं आप, ये 11वीं शताब्दी का स्कल्पचर्स है जिसमें घोड़े में बैठ के युद्ध के लिए जा रहे हैं। ऊपर जो है ये भीमबेट का केव्स है, भीमबेट का केव्स का ही ये रॉक आर्ट है। जैसे हमारे यहाँ एक थ्योरी बनाया गया है कि आर्यंस लोग ही जब आए थे तभी उनके वो घोड़ा लेके आए, जैसे कि ये एक स्क्रॉल वायर, ऐसे में कई सारे आर्टिकल्स में मैंने देखा है, जो उनका जो फीचर्ड इमेज है उसमें दिखाते हैं कि किस तरह बाहर से लेकर वो जो सह्याद्री रेंज की तरफ चैरियट लेके आता है। तो मेजर जनरल जीटी बख्शी जी बहुत अच्छी तरह से इसको समझाते हैं कि वो कश्मीर के उस एरिया में कई साल ही सर्व्ड इन द आर्मी इन दैट रीजन। तो वो कहते हैं कि टैंक उठाने में भी इतना दिक्कत होती है वहाँ तक ले जाने, ऊपर तक, तो घोड़ा अलग चैरियट लेके कैसे आए वो लोग। तो बिल्कुल ये फेक नैरेटिव जो बनाया गया कि आर्यन वहाँ से जब आए थे वो घोड़े भी लेके आए। लेकिन अगर हम भारत में कई सारे एविडेंसेस है, आर्कियोलॉजिकल प्लस ये मिशेल डैनिनो है, उन्होंने काफ़ी रिसर्च किया है इसके ऊपर, तो उनका रिसर्च आर्टिकल्स भी है। तो उनके रिसर्च के अनुसार भी कई सारे हॉर्स बोन्स पाए गए जो आर्यन इन्वेजन का जो पीरियड बताता है 1500 BCE, उसके बियॉन्ड जाता है वो। और ये जो भीमबेटका केव्स में ये जो है घोड़े में बैठ के जो युद्ध करने जा रहे हैं, ये बैटल सीन जो है, ये कम से कम बताते हैं कि 15,000 BCE से 30,000 BCE का टाइमलाइन देते हैं। तो कहाँ का आर्यन जो आए थे 1500 BCE, उसका कोई रिलेशन ही नहीं है, तो वो फेक नैरेटिव है। हम वो फेक नैरेटिव को, इस तरह का जो हमारा आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स है और जो हमारा रॉक आर्ट है और जो भी हमारे इंस्क्रिप्शनल एविडेंसेस है और ये जो लिटरेरी एविडेंसेस है, क्योंकि वेदों में भी अश्व का नाम है, महाभारत में अश्वमेध यज्ञ बताते हैं,
तो ये सारे घोड़े का ही रिलेटेड कितने सारे लिटरेरी और कई सारे एविडेंसेस है, तो इससे बिल्कुल वो जो नैरेटिव है, फेक नैरेटिव है, वो बिल्कुल काउंटर करती है। तो वहाँ भी एक, जब हम भगवान की बात करते हैं तो वहाँ एक महादेव की आर्ट है शिव पर, नटराजा। तो वो नटराजा का पेंटिंग जो है वो कार्बन डेटेड टू बी फ्रॉम द मेसोलिथिक एरा। मेसोलिथिक एरा 20,000 ईयर्स से भी ज़्यादा, 20,000 ईयर्स के पहले मेसोलिथिक एरा था। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि 20,000 साल पहले हमारे पूर्वजों ने महादेव को पूजते थे। लेकिन हम लोगों का सिविलाइजेशन की बात करते हैं तो लोग 500 या 1000 या 1500 BCE के बियॉन्ड जाने नहीं चाहते। तो डेसिक्रेटेड मूर्तिज के कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दिखाती हूँ। ये देख लीजिए किस तरह का डेसिक्रेशन हो रखा है। ये चामुंडा की मूर्ति है, जो ये लेफ्ट साइड में ये गुप्ता एरा के है, और जो राइट साइड में है ये 11th century का है। ये जो मूर्ति देवी है ये कछुआ में बैठी हुई है इन लोटस, एंड शी इज होल्डिंग सेवरल वेपन्स। तो वहाँ जो लोकल लाइट्स जो है वो कहते हैं कि कछुआ माता है। कई लोग कहते हैं कि लक्ष्मी है, क्योंकि लक्ष्मी को कई बार कछुआ में भी बैठे हुए पाए जाते। कई सारे लोग ये यमुना माँ भी कहते हैं, क्योंकि यमुना भी कछुआ इज द बहाना ऑफ यमुना। लेकिन एग्जैक्टली ये डीटी कौन है अभी भी इंटरप्रिटेशन ही चल रहा है। और ये भी एक पैनल में जो मूर्ति है, इस मूर्ति को हम कौन सा देवता है या कौन सा, क्योंकि फोर हैंड्स है इसमें, तो ये अप्सरा या द्वारपाल देवी नहीं हो सकती है, ये कोई डीटी है। लेकिन हम इस पर अनुमान नहीं लगा सकते हैं इससे, ये देख कर कि ये कौन सा डीटी है। ये गजानता का महादेव है। शिव जब ये एलिफेंट डिमन को मारे थे उसके बाद ही डांस्ड, तो ये डांसिंग पोज में, ये बुद्ध टेम्पल प्रेमिस में है, ये 9वीं शताब्दी का है। ये गणेश की मूर्ति है जो 1000 साल से भी पुराना है। और ये गणेश की मूर्ति आपके आशापुरी एक जगह है, वहाँ एक ओपन म्यूजियम है, उसमें रखा गया है, और वो भी बहुत निग्लेक्टेड स्टेट में है। ये भी डेसेक्रेटेड मूर्तिज है शिव पार्वती का। और जो राइट साइड जो मेरी आई एम पॉइंटिंग विथ माई फिंगर्स, जो सिर्फ पेड़ है, वहाँ मूर्ति है ही नहीं, वो बिल्कुल तोड़े गए। तो हमारे मंदिर जो है ये किसने तोड़ा है? सबसे ज़्यादा जो नाम आते हैं वो है महमूद ऑफ गजनी, तैमूर, मोहम्मद घोरी, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, बहादुर शाह ऑफ द गुजरात सुल्तानियत, मलिक काफूर, बाबर, औरंगजेब, और लिस्ट और काफ़ी सारा है। इन लोगों ने बहुत ज़्यादा उन लोगों ने ध्वंस किया है हमारे मंदिरों। तो ये भी प्रश्न उठता है जब रुइंस जब देखते हैं, और ये प्रश्न उठता है कि हमारे जो वॉरियर एंसेस्टर्स है, क्या उन्होंने हमारे धर्म को, हमारे मंदिरों को बचाया नहीं क्या? या हमारा जो ये लोग शासन किया, तो हमारे जो रूलर्स है वो लोग डिडंट ऑफर एनी रेजिस्टेंस? तो जब हमारा नॉन वायलेंस का कंसेप्ट जब से फॉलो करने लगे हैं भारत में, तब बहुत सारे राजा, बहुत सारे रूलर्स, दे डिड नॉट कीप ए रेडी स्टेडी आर्मी, दे डिड नॉट अपग्रेड देयर मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर, और जो भी आपस में जो लड़ाई होता था, दे ऑलवेज फॉलो द रूल्स ऑफ धर्मा इन वॉरफेयर। तो रूल्स ऑफ धर्मा ये होता है कि दे नेवर अटैक्ट वीमन, दे नेवर अटैक्ट फार्मलैंड्स, और दे नेवर destroyed standing structures, and their warfare took place only during the daytime, and they, whenever any enemy forces asked for pardon, they always pardoned. So ye rules of dharma they always followed. Lekin jab Islamic invaders jab aaye, they did not follow this rules of dharma. They did exactly, the raat ko kabhi bhi achanak akraman karenge, they took the women, our women as sex slaves, and they killed the Hindus, even the unarmed Hindus also. तो इस तरह का जो ये बिल्कुल अपोजिट अचानक से उनके ऊपर आए, और ये लोग थोड़ा सा अनप्रिपेयर थे, मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड नहीं था, तो इसीलिए दे कुड नॉट प्रोटेक्ट। लेकिन बहुत सारे ऐसे किंगडम्स हैं जो बिल्कुल रेडी स्टडी, इन लोगों का आर्मी, स्टैंडिंग आर्मी था, मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर इनका अपग्रेडेड था, तो ये लोग बचा पाए अपना जो इलाका है।
तो जब हम सोमनाथ मंदिर की बात करते हैं, कई सारे लोगों ने रेजिस्टेंस जैसे ऑफर किया है तो ग्रैंडसम देने की भी कोशिश की। जब महमूद अब गजनी ने जब सोमनाथ मंदिर पे आक्रमण किया तो वहाँ के ब्राह्मणों ने उन लोगों ने ऑफर किया था गोल्ड, काफ़ी गोल्ड ऑफर किया था, लेकिन महमूद अब गजनी ने वो लिया नहीं, क्योंकि वो इतिहास में यह जाना, वो ये नहीं अपने आप को दिखाना चाहते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा दयालु है, तो वो पूरा एज ए क्रिवल एज ए बार्बरिक वो अपने आप को दिखाना चाहता था, इसलिए ही अल्टीमेटली डिस्ट्रॉय द सोमनाथ मूर्ति एंड द टेम्पल। तो और जब अभी ज्ञानवापी मॉस्क जो है वो पहले काशी विश्वनाथ की जो ओरिजिनल श्राइन है, वो ज्ञानवापी मॉस्क जो है वो है ओरिजिनल श्राइन, जो अभी जो श्राइन है फिलहाल वो साइड में है, वो बाद में बनाए गए, और ये मंदिर भी कई बार टूटा और कई बार बने। हिंदूज़ ज़्यादातर मंदिर जो है हिंदूज़ रीबिल्ड एवरी टाइम ए टेम्पल वॉज डिस्ट्रॉयड। तो 1664 में भी औरंगजेब ने जो मुगल्स लोग काशी विश्वनाथ को अटैक किए थे, तब नागा साधुओं ने दे ऑफर्ड रेजिस्टेंस एंड दे प्रोटेक्टेड द सेव्ड द टेम्पल, दे डिफीटेड द मुगल आर्मी। तो हारने के बाद दोबारा 1669 में दोबारा मुगलों ने आक्रमण किया, उस बार भी नागा साधुओं ने लड़े, लेकिन वो लोग दे कुड नॉट प्रोटेक्ट द टेम्पल एंड द टेम्पल फेल इन द हैंड्स ऑफ द मुगल्स, दे डिस्ट्रॉय द टेम्पल एंड दे इरेक्टेड अ मॉस्क इन दैट प्लेस व्हिच वी टुडे नो एज ज्ञानवापी मॉस्क। जब महमूद ऑफ गजनी के बारे में बात करते हैं तो पर्शियन एक हिस्टोरियन है, पर्शियन हिस्टोरियन है फिरिश्ता, उन्होंने हिस्ट्री ऑफ द राइज ऑफ द मोहम्मदन पावर इन इंडिया एक किताब है ट्रांसलेटेड बाय जॉन ब्रिग्स, तो इस किताब में उल्लेख है कितने सारे मंदिर जो महमूद ऑफ गजनी ने तोड़ा है, उसमें मथुरा इलाके में, मथुरा के आसपास के इलाके में 5 ऐसा पुराने मंदिर जो उस टाइम 4000 साल पुराना था उस टाइम, तो वो मंदिर भी देयर इज दिस टेंपल्स टू द ग्राउंड, कोई नामो निशान नहीं है। आज अगर वो मंदिर होता तो आज के दिन में वो 5000 ईयर्स होता, तो हमारे जो सिविलाइजेशनल जो हमारा आइडेंटिटी है इतने हजार साल पुराना है उसका जीता जागता प्रूफ होता। और औरंगजेब के बारे में अगर हम बात करते हैं तो हम लोग किताबें में पढ़ते आए हैं कि ही वॉज अ टॉलरेंट रूलर, और मीडिया में भी और काफ़ी किताबों में भी आजकल पूरा ये लिखा जाता है कि वो टॉलरेंट है, लेकिन जब हम मंदिरों की बात करते हैं तो कई सारे मंदिर औरंगजेब ने तोड़ा है। जब सोमनाथ मंदिर औरंगजेब ने तोड़ा तो वहाँ सेना तैनात किए कि दोबारा वो मंदिर ना बना पाए हिंदू, क्योंकि उनको पता था कि हिंदू फिर से उस जगह को फिर से मंदिर बनाएंगे, तो तैनात रखे कि जो भी चेष्टा करेगा उस मंदिर को बनाने की उसका गला काट दिया जाए और मंदिर बना ही ना पाए। और एक विदिशा में एक विजयमंडल टेम्पल है जो ऐसे रिकॉर्ड्स में कहा जाता है कि वो मंदिर का जो है वो 1 किलोमीटर के आसपास उसका एरिया है, और इतना ह्यूज है कि इट कैन बी कंपेयर टू द अंकोर वट ऑफ कम्बोडिया, इतना ह्यूज था का जो अंकोर वट का जो टेम्पल है वो इट इज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टेम्पल। तो अगर ये विजयमंडल टेम्पल अगर आज होता, औरंगजेब ने डिस्ट्रॉय ना होता, तो इट कुड हैव बीन द सेकेंड लार्जेस्ट और मे बी द लार्जेस्ट टेम्पल इन द वर्ल्ड, लेकिन उसका रिमेन्स है उसमें भी मॉस्क बना दिए गए हैं, सो इट इज़ नाउ कॉल्ड द विजयमंडल मॉस्क, जो ये दुर्गा माँ के ऊपर डेडिकेटेड था यह मंदिर, तो इसे विजया मंदिर भी कहा जाता है पुराना रिकॉर्ड्स के अनुसार। तो मोस्ट टेम्पल्स आर रीबिल्ट, हर बार जब भी इस्लामिक प्लंडरर्स ने मंदिर तोड़े हर बार हिंदुओं ने उसके उस टेम्पलों को बनाया, कुछ कुछ मंदिर वो बनाने नहीं पाए क्योंकि इतने सारे मंदिर हुआ करते थे। तो यही दिखाते कि फेथ ट्रियम्स ओवर फैनाटिसिज्म, यही सिग्निफाई करते हैं। तो हिंदुइज्म जो है, जो सनातन धर्म है, डिस्पाइट 1300 ईयर्स ऑफ प्लंडर लूट एंड रूल, फिर भी सर्वाइव क्यों किया, क्योंकि कई सारे ऐसे देश हैं जहाँ जहाँ ये गए हैं ओरिजिनल जो कल्चर है वो सारे ख़त्म है, ऐसे कई सारे देश है ओरिजिनल कल्चर ख़त्म, जो इन लोगों ने जो थोपा वो कल्चर अभी जिंदा है। लेकिन हमारा भारत में जो पुराना हमारा थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स ओल्ड हमारा जो सिविलाइजेशनल आइडेंटिटी है, जो हमारा
जो कल्चर है वो रिवाइव कैसे हुआ, सर्वाइव कैसे हुआ, बिकॉज हमारा जो वॉरियर एंसेस्टर्स है दे ऑफर्ड रेजिस्टेंस, दे फॉट टिल योर लास्ट ब्रेथ, दे वॉन्ट मेनी बैटल्स. और जो मैंने शुरुआत में कहा था, हमारे लाखों ऐसे मंदिर है जहाँ एनर्जीज थे, वो एनर्जीज अभी भी जिंदा है. और वैसे भी हमारा सिविलाइजेशन इज द ओल्डेस्ट सर्वाइविंग सिविलाइजेशन इन द वर्ल्ड. और हमारा मेजोरिटी ऑफ आवर एंसेस्टर्स दे स्टक टू देयर फेथ, तो इसीलिए सर्वाइव किया है. सो दिस इज अबाउट लॉस्ट हेवन्स. तो थ्रू दिस प्रेजेंटेशन, थ्रू दिस टॉक, मैं आप लोगों तक ये बोलने की मेरी कोशिश है कि आप जाइए उन साइट्स पे, जाइए विजिट कीजिए, आपको भी वो एनर्जीज, वो पॉजिटिव एनर्जीज आपको महसूस होगा. और आप लोग एक, हम लोग एक मास अवेयरनेस हम क्रिएट कर सकते हैं ताकि ये जो गवर्नमेंट को हम प्रेशराइज करें कि ये जो हमारा कितने थाउजेंड्स ऑफ रूम्स है इसको मेंटेन किया जाए, और जो जो मंदिर थोड़ा अच्छे हालत में है उसको रेस्टोर किया जाए. और वहाँ कई सारे ऐसे मंदिर है पुराने जहाँ अभी भी पूजा होता है, तो कई सारे मंदिर में हम लोग वी कैन रिस्टार्ट पूजा, कंसेक्रेशन हम करा सकते हैं. जैसे रिसेंटली अभी न्यूज़ में आया था इंडोनेशिया के एक मंदिर में 1100 साल कितने साल के बाद वो कंसेक्रेशन हुआ फिर से, तो रूम्स में थे. तो इसी तरह हमारा कितने सारे मंदिर है. और ये जब हम इकोनॉमिकली हम बात करते हैं तो एक टूरिज्म के लिए भी ये टूरिज्म सेक्टर में काफ़ी फ़ायदा होगा. लोग यहाँ विजिट करेंगे तो अपने कल्चर, अपने संस्कृति, अपने ग्लोरियस पास्ट, अपना जो सिविलाइजेशनल आइडेंटिटी, इसके साथ जुड़े रहेंगे. तो जो हमारे अपने कल्चर से भटक जा रहे हैं कई सारे युवा और हमारा जो अपकमिंग जनरेशन एंड प्रेजेंट जनरेशन ऑल्सो, वो जो भटक रहे हैं वो नहीं भटकेंगे अगर ये हमारा जो धरोहर है, जो हमारा आइडेंटिटी है, हमारा जो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स ऑल्ड आइडेंटिटी है, इसके साथ जुड़ जाएंगे. तो थ्रू दिस प्रेजेंटेशन इट इज़ माई अटेम्प्ट टू स्प्रेड दिस अवेयरनेस. और आप भी इसके बारे में जागरूकता फैलाइए, और ये जो हमारा जितना भी रूम्स है वहाँ आप जाइए. थैंक यू. वंदे मातरम. जय हिंद.